Let's go. We see the hype outside, right from the house. Took it straight from outside, straight to the couch. हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? उम्मीद हो खैरियत से होंगे आप सब। तो आज की मैं वीडियो लेके आऊँ आपके लिए जिसका नाम नेटवर्किंग का काम है। नेटवर्किंग का तो नेटवर्किंग के पिने किस तरह लगा सकते हैं हम, बड़े इजीली लगा सकते हो आप। जिस तरह ये तार है, एक छोटा तार है छोटा, और ये पिने हैं थोड़ी सी मेरे पास। ये पिने आपको इजीली बाज़ार से मिल जाएगी, किसी शॉप से आपको ये नेट की पिने मिल जाएगी इजीली। और ये टूनर है, नेटवर्किंग का टूनर, ये भी आपको इजीली मिल जाएगा मार्केट से करीबन 400-500 के करीब मिल जाएगा आपको इजीली। तो आए चलते हैं, आपको बताता हूँ किस तरह से ये पिने लगा सकते हैं इजीली, आप घर बैठे लगा सकते हैं। तो आए चलते हैं। इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। ओके, आए चलते हैं। ओके जी, ये देखें आप देख रहे हैं ये चीज़ें, ये आपके पास चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। ये मार्केट से भी मिलेगा आपको, मैंने वीडियो में बताया भी है। ये पिने आपको ईजिली मार्केट से मिल जाए। इसके यहाँ से हमने कट करना है, ये चीज़ से, ये चीज़ से इसको हमने यहाँ पे रखे, इसको हमने बराबर काटना है, बिल्कुल ही बराबर। ये कटेगा, ठीक है। ये देखें, ये आप कलर देख लें, बिल्कुल ऐसे ही आपने लगानी है, बिल्कुल। ये देख रहे हैं आप कलर, ठीक है। अब ये हमने पकड़ा, इसको हमने डालना है, इसको छीनना नहीं है बार बार, आपने इसके अंदर डाल के इसको हमने पूरे उसके अंदर डालना है आपने। ये देखें, ये पूरे अंदर गए हैं, पिनों के अंदर जा रही है, ये अंदर चले गए। ये देखें आप, ये पिनों के अंदर चली गई है। उसके बाद आपने इसको इधर लाना है, इसके ऊपर इसको अपने इसके अंदर डालना है, इसके अंदर हमने ऐसे डाला है और इसको हमने